हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। चलिए आज हम बनाएंगे राजमा। ये हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। ये हमने प्याज लिया है, प्याज को हम ब्राउन कर लेंगे। राजमा मैंने पहले से ही उबाल के ले लिया था। ये हम 2 हरी मिर्च ऐड की है, टमाटर। अब हम इसकी अच्छी सी ग्रेवी बना के रेडी करेंगे। ये हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, गरम मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक, धनिया, सब चीज़ आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं। मेरे पास 1 चम्मच है, मैं उसके अकॉर्डिंग करती हूँ। ये हमने राजमा ले लिया है ना, बिल्कुल हलवाई स्टाइल।